और कभी कभी कैमरा हैंग कर देता है, वैसे हैंग नहीं करता। चल निकाली तेल तसा यार तेल पहले कितना बड़ा हुआ बड़ा सर बड़ा है क्या कर रहा है पकड़ ले हाथ से निकाल लो बोला बोला नहीं बोला बोला बिजली का सामान लेकर जाओ सब बोलनी पड़ेगी। पेच कस से बात करके एक हाथ से पकड़ रही है पीछे हाँ ऐसे कर क्यों पीछे गए यहाँ पे अगर आगे एकदम लेकिन रहा तेल में ये हटा दे नीचे तेल हटा दे मैं गिरेगी तो तेल में बोलना तो कर नहीं जगह जाओ वहीं पे ऐसे करके इस साइड में मेरे सीट नीचे तो जहाँ में निकाल का सामान कैसे निकाल इसमें घर से नहीं बैठो निकाल रही है कल जीप लगा ऊपर वाला यही निकाल रही आपके लेकर आए फिर जगह लॉक क्या कर रहा है पूरा खींच रहा है ऐसे रस्सी लगे एक जगह ही बांधते सब वो अलग वो अलग क्या वो अलग अरे सुन कर दे